डिनर करवा रहे हो? लगा दी कंपनी से। वो इधर ड्रॉप पड़ा चले। Marked a location. तुमने कहाँ चले जाना? इसे भी ट्राई करें जब करते हैं। लाहौर जाना। लाहौर क्या करने जाना? रेट अच्छा लगवाने जाना? नहीं करना इधर ही रुक। हमारे 2 बंदे तो गए। साकाबाद के रेट सबसे ज्यादा आई है। बड़ी बड़ी पार्टी ओए पावर लो। ओए कोई हाल नहीं नो। एक बंदा अब ये चेक कर टन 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 पार्टी है, 3 रुपए कमाएगा। बराबर की पावर गई है, इंसाफ की है इस पर। हाँ चल ड्रिंक लगा तू। खाते खाते नहीं बोलते। खाते खाते नहीं बोलते। इधर से पेन किलर खा रहे उधर से बोल रहे। अभी तो तुम 1000 रुपया दिया करेगा कि तुम क्या करोगे? मोबाइल ओए ओए मोबाइल टूट गया, वो कहेगा बुरा मोबाइल आईफोन एक्स ले लो, एक्स ले लो, एक्स ले लो। वो तुम एक्स लेके दे देगा। इस पत्थर के पीछे ध्यान करें। ओए होए जो काम होगा मैं फोन किया करूंगा यार। पीछे छुप जाओ वालों को बोलो पानी निकाल दो कि तुम क्या करोगे। वो सामने ध्यान से मारता। ओए गुड ओए ओए बैक साइड वो उसी खिलाड़ी का पीछे यस कर। नहीं जब लगती है ना फिर कहते हो और कुछ। सामने खिलाड़ी नहीं है, बंदे हैं। खिलाड़ी भैया और ले बम्बा पीछे याद हो जाना पीछे से कोई ले ही ना जाए उठा के। थोड़ा बड़ा सामने देख उसको ये देख। कौन आ गई? सुबह हो गई क्या? ना इतना ऊपर नहीं जा। सुबह हो गई क्या? सुबह हो गई क्या? आंटी ओ इधर से आ आवाज गया ऐसी आई ना, मैंने कहा पता नहीं सुबह के 8:30 9 बज गए। नंबर मेरा ब्लॉक कर दिया उसने बुलाओ। हाँ तो और क्या? सुबह 8:30 बजे ऐसी चीज की आवाज आती है, ताजा ताजा बाजार खुलता है। गेम बली ना MVP था ये लला। तुम्हें कितने टाइम मैंने देखा है तो MVP